जय श्री यमुने। अभी हम पहुंच चुके हैं यमुनोत्री धाम में और सामने हमारे माँ यमुना का मंदिर है और शीतल धारा ये बह रही है। और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ताकि हम आपके लिए रोज़ नई नई वीडियो ला सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाएं। जय श्री यमुने। यमुना माँ आपको खुश रखे।